जहरीले कफ सिरप कांड ने पूरे देश को सन्न कर रखा है। खांसी की दवा बनाने वाली सभी कंपनियों का ऑडिट होगा। बच्चों की जान है, एक्सपेरिमेंट नहीं। तो अदुल्सा का कफ सिरप कैसे बनाना है आपको बताता हूँ। 10-12 अदुल्सा के पत्ते पानी में उबाल कर उसमें जिंजर, तुलसी और शहद डालना है और एक मिक्सर में ग्राइंड कर छान कर लेना है और उसमें कांच की एक बोतल में रखना है आपको। ये 10 दिन तक जाएगा। आपको फ्रिज में नहीं रखना है इसको। इससे बच्चे खुशी से पीते हैं और इससे कफ, कोल्ड, ब्रीदिंग ये सब कुछ नहीं रहता। तो आप इसे किचन गार्डनिंग में, बालकनी में इजी से ग्रो कर सकते हैं। एक लगाया तो ये 100 आते हैं। देखो बच्चे खुशी से पीते हैं, तो ये आपको बच्चों के लिए देना है। और थैंक यू, फॉलो फॉर मोर।